आज अपन ने पीसी बिल्ड किया है 41,000 के अराउंड का। इसमें अपन ने यूज किया है कंपोनेंट्स Ryzen 5 की तरफ से 5600X, और इसमें बोर्ड अपन ने यूज किया है B450 MDS 3H4 रैम स्लॉट के साथ, और अपन इसमें रैम यूज किया है 16GB का Corsair Vengeance DDR4 रैम, और इसमें अपन ने SSD यूज किया है 500GB Crucial P3 Gen 3 SSD है। इसमें ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करें तो इसमें अपन ने यूज किया है 4GB का RX 6500 XT ग्राफिक कार्ड, और इसमें अपन ने SMPS यूज किया एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से 550 80+ ब्रॉन्ज SMPS। इसमें कैबिनेट यूज किया है 4 फैंस ARGB की तरफ से आता है, और इसकी टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग है 41,250 ऑल इंक्लूसिव ऑफ GST। और आपको भी अगर ऑर्डर करना है तो आप हमें दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप करें। COD ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है। थैंक यू सो मच।